आज अपने बात करेंगे विभिन्न राज्यों में चलाए गए नस्ल सुधार कार्यक्रमों के बारे में, जिसमें तीन मुख्य आते हैं, इंडो डेनिस, इंडो जर्मन और इंडो स्विस। जो पहला आता है इंडो डेनिस प्रोजेक्ट। यह प्रोजेक्ट चलाया गया कर्नाटका के हेरीगाड़ा के अंदर, और जहां पर जो रेड डेन है इसके वीर्य से देसी गायों को गर्भित करवाया गया। दूसरा आता है इंडो जर्मन प्रोजेक्ट। इस प्रोजेक्ट को चलाया गया यूपी के अल्मोड़ा तथा हिमाचल की मंडी में, जहां हाईलैंड और ब्राउन स्विस के वीर्य से स्थानीय गायों को गर्भित करवाया गया। और तीसरा आता है इंडो स्विस प्रोजेक्ट। यह प्रोजेक्ट चलाया गया पटियाला में, जहां पर ब्राउन स्विस के वीर्य से हरियाणा तथा साहिवाल गायों को गर्भित करवा के नस्ल सुधार कार्यक्रम किया गया। आज के लिए इतना बहुत है। जय हिंद, वंदे मातरम।